الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله
له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج حضرت علی بن ابو طالب کے ذکر سے شروع کروں گا خلفائے راشدین کے بارے میں. حضرت علی بن ابو طالب بن عبد المطلب بن ہاشم, ان کے والد کا نام عبد مناف تھا جن کی کنیت ابو طالب تھی. آپ کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد بن ہاشم تھا. آپ بعثت نبوی سے 10 سال قبل پیدا ہوئے تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ کے حلیہ کے بارے میں بیان ہوتا ہے کہ آپ کا قد درمیانہ تھا, آنکھیں سیاہ تھیں, آپ کا جسم فربہ تھا, کندھے چوڑے تھے. حضرت علی کی والدہ نے آپ کا نام اپنے والد کے نام پر اسد رکھا تھا, اور آپ کی پیدائش کے وقت ابو طالب گھر پر موجود نہ تھے. جب ابو طالب واپس آئے تو انہوں نے آپ کا نام علی رکھ دیا اسد کے بجائے. حضرت علی کے 3 بھائی اور 2 بہنیں تھیں. ان کے بھائی طالب, عقیل, جعفر اور بہنیں ام ہانی اور ام جمانہ. ان میں طالب اور جمانہ کے علاوہ باقی سب نے اسلام قبول کر لیا تھا. حضرت علی کی کنیت ابو الحسن, ابو سبتین اور ابو تراب تھی. صحیح بخاری کی روایت کے مطابق حضرت سہیل بن سعد بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ کے گھر آئے تو حضرت علی کو گھر میں نہ پایا. آپ نے پوچھا, تمہارے چچا کا بیٹا کہاں ہے؟ حضرت فاطمہ نے کہا, میرے اور ان کے درمیان کوئی بات ہو گئی تھی تو وہ مجھ سے ناراض ہو کر چلے گئے, اور کلولہ بھی میرے پاس نہیں کیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی آدمی سے کہا, دیکھو وہ کہاں ہے. وہ آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ, وہ مسجد میں سوئے ہوئے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, مسجد میں چلے گئے اور حضرت علی وہاں لیٹے ہوئے تھے. ان کے پہلو سے ان کی چادر ہٹی ہوئی تھی اور کچھ مٹی لگ گئی تھی پہلو پہ, کمر پہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی پہنچی اور فرمایا, اٹھو اے ابو تراب, اٹھو اے ابو تراب. اس وقت سے ان کا ابو تراب بھی ان کی کنیت کے نام سے وہ پکارے جانے لگے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت میں کس طرح آئے, اس بارے میں بیان ہوتا ہے کہ مجاہد بن جبر ابو الحجاج بیان کرتے ہیں کہ قریش کو ایک بڑی مصیبت پیش
आना अल्लाह ताला की तरफ से हज़रत अली पर इनाम और खैर व बरकत का बायस बना। हज़रत अबू तालिब कसीरुल आयाल थे, चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास से, जो बनू हाशिम में ज़्यादा खुशहाल थे, फरमाया कि ऐ अब्बास, आपका भाई अबू तालिब कसीरुल आयाल है। इस कहत से, वहाँ कहत पड़ा था, लोगों की जो हालत है वो आप देख रहे हैं, आप मेरे साथ चलें ताकि हम उनकी आयालदारी में कुछ कमी कर दें। उनके बेटों में से एक मैं ले लेता हूँ, आंसल ने फरमाया, और तबास को कहा कि एक आप ले लें। हम इन दोनों के लिए हज़रत अबू तालिब की तरफ काफ़ी हो जाएंगे, आपने फरमाया। हज़रत अब्बास ने कहा ठीक है। दोनों हज़रत अबू तालिब के पास आए और कहा, हम चाहते हैं कि आपकी आयालदारी में कुछ तख़फ़ीफ़ कर दें, यहाँ तक कि लोगों की वो हालत जाती रहे जिसमें वो इस वक्त मुबतला हैं। हज़रत अबू तालिब ने कहा कि अकील को मेरे पास रहने दो, इसके अलावा जो मर्ज़ी करो। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली का हाथ पकड़कर उन्हें अपने साथ मिला लिया, और हज़रत अब्बास ने जाफ़र को लिया और उसे अपने साथ मिला लिया। हज़रत अली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर नबी मबूस फरमा दिया। फिर हज़रत अली ने आपकी पैरवी इख्तियार की और आप पर ईमान ले आए और आपकी तस्दीक की, और हज़रत जाफ़र हज़रत अब्बास के पास रहे, यहाँ तक कि उन्होंने, यानी हज़रत जाफ़र ने भी इस्लाम कबूल कर लिया, और वो हज़रत अब्बास, वो यानी हज़रत अब्बास जो थे, हज़रत जाफ़र से फिर बेनियाज़ हो गए। इसी बात का तज़किरा करते हुए, पहली तो ये तारीख तबरीकी रवायत थी, इसको मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने यूँ बयान फरमाया है कि अबू तालिब एक बहुत बाइज़्ज़त आदमी थे, मगर गरीब थे और बड़ी तंगी से उनका गुजारा चलता था, ख़ुसूसन उन अयाम में जबकि मक्के में एक कहत की सूरत थी। उनके दिन बहुत ही तकलीफ़ में कटते थे। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने चचा की इस तकलीफ़ को देखा तो अपने दूसरे चचा अब्बास से एक दिन फरमाने लगे कि चचा, आपके भाई अबू तालिब की मईशत तंग है, क्या अच्छा हो कि उनके बेटों में से एक को आप अपने घर ले जाएं और एक को मैं ले आऊं। अब्बास ने इस तजवीज़ से इत्तेफाक किया और फिर दोनों मिलकर अबू तालिब के पास गए और उनके सामने ये दरख्वास्त पेश की। उनको अपनी औलाद में अकील से बहुत मोहब्बत थी, अबू तालिब को अकील से बहुत मोहब्बत थी, कहने लगे, अकील को मेरे पास रहने दो और बाकियों को अगर तुम्हारी ख्वाहिश है तो ले जाओ। चुनांचे जाफ़र को अब्बास अपने घर ले आए और अली को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास ले आए। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की उम्र उस वक्त करीबन 6-7 साल की थी। इसके बाद हज़रत अली हमेशा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहे। हज़रत अली के कबूल इस्लाम के बारे में इब्ने इसहाक़ से ये रवायत है कि हज़रत अली बिन अबू तालिब हज़रत खदीजा के इस्लाम लाने और आपके साथ नमाज पढ़ने के एक दिन बाद आए। रावी कहते हैं कि उन्होंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा को नमाज़ पढ़ते हुए देखा तो हज़रत अली ने कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्या है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्लाह का दीन है जो उसने अपने लिए चुन लिया है और रसूलों को इसके साथ मबूस फरमाया, बस मैं तुम्हें अल्लाह और उसकी इबादत की तरफ और लात और उज़्ज़ा के इनकार की तरफ बुलाता हूँ। इस पर हज़रत अली ने आपसे कहा, ये ऐसी बात है जिसके बारे में आज से पहले मैंने कभी नहीं सुना, मैं इस बारे में कोई बात नहीं कर सकता जब तक अबू तालिब से इसका जिक्र न कर लूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद फरमाया कि आपके ऐलान नबूवत से पहले ये राज खुल जाए। चुनांचे आपने फरमाया कि ऐ अली, अगर तुम इस्लाम नहीं कबूल करते तो इस बात को पोशीदा रखो। बस हज़रत अली ने वो रात गुजारी, फिर अल्लाह ने हज़रत अली के दिल में इस्लाम को दाखिल कर दिया और अगली सुबह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिदमत में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया कि ऐ मोहम्मद
रात को आपने मेरे सामने क्या चीज़ पेश फरमाई थी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इस बात की शहादत दो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो एक है, उसका कोई शरीक नहीं, और लात और उज़्ज़ा का इनकार करो और अल्लाह ताला के शरीकों से बरात का इजहार करो। हज़रत अली ने ऐसा ही किया और इस्लाम कबूल कर लिया। हज़रत अली अबू तालिब के खौफ से पोशीदा तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करते थे और उन्होंने अपना इस्लाम मख्फी रखा, हालांकि रहते भी वहीं थे, क्योंकि रवायतों में यही बार रसूल गाबा की ये रवायत है। हज़रत खदीजा के बाद सबसे पहले ईमान लाने वाले हज़रत अली थे। उस वक्त हज़रत अली की उम्र 13 बरस थी, बाद दूसरी रवायात में 15, 16 और 18 साल उम्र का भी जिक्र मिलता है। सीरत नगारों ने यह बहस भी उठाई है कि मर्दों में से पहले कौन ईमान लाया था, हज़रत अबू बकर या हज़रत अली या हज़रत ज़ैद। बाज़ उसका ये हाल निकालते हैं कि बच्चों में से हज़रत अली और बड़ों में से हज़रत अबू बकर और ग़ुलामों में से हज़रत ज़ैद। इस बारे में हज़रत मिर्ज़ा बशीर साहब ने भी अपना एक नुक्ते नज़र पेश किया है। अब कहते हैं कि हज़रत खदीजा के बाद मर्दों में सबसे पहले ईमान लाने वाले के मुतल्लिक मौरखीन में इख्तिलाफ़ है। बाद हज़रत अबू बकर अब्दुल्ला बिन अबी कहाफा का नाम लेते हैं, बाद हज़रत अली का जिनकी उम्र उस वक्त सिर्फ 10 साल की थी, और बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम हज़रत ज़ैद बिन हारसा का। मगर हमारे नज़दीक झगड़ा फजूल है। हज़रत अली और ज़ैद बिन हारसा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के आदमी थे और आपके बच्चों की तरह आपके साथ रहते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना और ईमान लाना, बल्कि उनकी तरफ से तो शायद किसी कौली इकरार की भी ज़रूरत न थी। बस उनके नाम बीच में लाने की ज़रूरत नहीं, यानी आंसर फरमाना उनका ईमान लाना एक सिर्फ कोई नहीं फर्क पड़ता, एक ही बात है कि किसी कौली इकरार की ज़रूरत नहीं इसके लिए। बस इनका बीच में इनका नाम बीच में लाने की ज़रूरत नहीं। और जो बाकी रहे उनमें सबसे पहले हज़रत अबू बकर मुसलमा तौर पर मुकद्दम है और साबिक बिल ईमान थे। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला से मांगने पर एक मददगार मिला था, मगर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान देखो कि आपको बिन मांगे मददगार मिल गया। यहाँ हज़रत मुस्लिम माऊद हज़रत खदीजा का जिक्र फरमाना चाह रहे हैं और आपको बता रहे हैं कि हज़रत खदीजा आपकी मददगार थी। कहते हैं देखो अल्लाह ताला को की शान देखो कि आपको बिन मांगे मददगार मिल गया, यानी आपकी वो बीवी जिसके साथ आपको बेहद मोहब्बत थी सबसे पहले आप पर ईमान ले आई। चूँकि हर शख्स का मज़हब और अकीदा आज़ाद होता है और कोई किसी को जबरन मनवा नहीं सकता, इसलिए मुमकिन था कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा से खुदा ताला की पहली वही का जिक्र किया तो आपको साथ न देती और कह देती कि मैं अभी सोच समझ कर कोई कदम उठाऊंगी, लेकिन नहीं, हज़रत खदीजा ने बिला तामुल बिला तवक्कुफ़ और बिला पसोपेश आपके दावा की तायद की। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फ़िक्र कि मुमकिन है खदीजा मुझ पर ईमान ना लाए जाता रहा, और सबसे पहले ईमान लाने वाली हज़रत खदीजा ही हुई। उस वक्त खुदा ताला अर्श पर बैठा कह रहा था अलैहिस्सलाहु बिकाफिन अब्दा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुझे खदीजा के साथ प्यार था और मोहब्बत थी, और तेरे दिल में ये ख्याल था कि कहीं खदीजा तुझे छोड़ ना दे, और तू इस फिक्र में था कि खदीजा मुझ पर ईमान लाती है या नहीं, मगर क्या हमने तेरी ज़रूरत को पूरा किया या ना किया। इसके बाद मुस्लिम फरमाते हैं कि इसके बाद जब आपके घर में वही ने मैं खुदा ताला की वही के मुतालिक बातें हुई तो ज़ैद बिन हारिस ग़ुलाम जो आपके घर में रहता था आगे बढ़ा और उसने कहा या रसूलुल्लाह मैं आप पर ईमान लाता हूँ। इसके बाद हज़रत अली जिनकी उम्र उस वक्त 11 साल की थी
और वो अभी बिल्कुल बच्चा ही थे और वो दरवाज़े के साथ खड़े होकर इस गुफ्तगू को सुन रहे थे जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा के दरमियान हो रही थी। जब उन्होंने ये सुना कि खुदा का पैगाम आया है तो वो अली जो एक होनहार और होशियार बच्चा था, वो अली जिसके अंदर नेकी थी, वो अली जिसके नेकी के जज्बात जोश मारते रहते थे मगर नशो नुमा न पा सके थे, वो अली जिसके एहसासात बहुत बुलंद थे मगर अभी तक सीने के अंदर दबे हुए थे, और वो अली जिसके अंदर अल्लाह ताला ने कबूलियत का मादा वदियत किया था मगर अभी तक उसे कोई मौका न मिल सका था, उसने जब देखा कि अब मेरे जज्बात के उभरने का वक्त आ गया है, उसने जब देखा कि अब मेरे एहसासात के नशो नुमा का मौका आ गया है, उसने जब देखा कि अब खुदा मुझे अपनी तरफ बुला रहा है, तो वो बच्चा सा अली अपने दर्द से मामूर सीने के साथ लजाता और शर्माता हुआ आगे बढ़ा और उसने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, जिस बात पर मेरी चची ईमान लाई है और जिस बात पर ज़ैद ईमान लाया है उस पर मैं भी ईमान लाता हूँ। तारीख़ दबरी में लिखा है कि जब नमाज का वक्त होता तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की घाटियों की तरफ चले जाते और हज़रत अली भी आपके चचा अबू तालिब और दीगर चचाओं और तमाम कौम से छुपकर आपके साथ हो लेते और दोनों वहाँ नमाज अदा करते, शाम को वापस तशरीफ़ ले आते। ये सिलसिला यूं ही चलता रहा। फिर एक दिन अबू तालिब ने इन दोनों को नमाज पढ़ते हुए देख लिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ऐ मेरे भतीजे, ये कौन सा दीन है जिसकी पैरवी करते हुए मैं आपको देख रहा हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ मेरे चचा, ये अल्लाह का दीन है और उसके फरिश्तों का दीन है और उसके रसूलों का दीन है और हमारे बाप हज़रत इब्राहीम का दीन है, या इससे मिलता जुलता कुछ फरमाया? नीज़ फरमाया कि अल्लाह ताला ने इसके साथ मुझे लोगों की तरफ मबूस फरमाया है और ऐ चचा, तू इस बात का सबसे ज़्यादा हकदार है कि मैं तुझे इसकी नसीहत करूँ और तुझे इस हदायत की तरफ बुलाऊँ, और तू इस बात का ज़्यादा सज़ावार है कि मुझे कबूल करे और मेरी मदद करे, या इस तरह की बात फरमाई। इस पर अबू तालिब ने कहा, ऐ मेरे भतीजे, मैं अपने और अपने आबा व अजदाद के दिन और जिस पर वो थे उसको छोड़ने की ताकत नहीं रखता, लेकिन अल्लाह की कसम, मैं जब तक ज़िंदा हूँ तुम्हें कोई ऐसी चीज़ नहीं पहुँचेगी जिसे तू नापसंद करता हो। मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने इस वाक़े को इस तरह बयान फरमाया है कि एक दफ़ा आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अली मक्के की किसी घाटी में नमाज़ पढ़ रहे थे कि अचानक उस तरफ से अबू तालिब का गुज़र हुआ। अबू तालिब को अभी तक इस्लाम की कोई ख़बर ना थी, इसलिए वो खड़ा होकर नहायत हैरत से ये नज़ारा देखता रहा। जब आप नमाज ख़त्म कर चुके तो उसने पूछा, भतीजे, ये क्या दीन है जो तुमने इख्तियार किया है? आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाचा, ये दीन इलाही और दीन इब्राहीम है। और आपने अबू तालिब को मुख्तसर तौर पर इस्लाम की दावत दी, लेकिन अबू तालिब ने यह कहकर टाल दिया कि मैं अपने बाप दादा का मज़हब नहीं छोड़ सकता, मगर साथ ही अपने बेटे हज़रत अली की तरफ मुखातब होकर बोला, हाँ बेटा, तुम बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दो, क्योंकि मुझे यकीन है कि वो तुमको सवाए नेकी के और किसी तरफ नहीं बुलाएगा। अल्लाह ताला के हुक्म के मुवाफिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने अकरबा को डराने का एक जगह यूँ ज़िक्र मिलता है। हज़रत बरा बिन आज़म बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाज़िल हुई कि वह अंज़िर अशीरतक अल अक्रबीन, और तू अपने अहले ख़ानदान यानी अकरबा को डरा, वह अंज़िर अशीरतक अल अक्रबीन, तू अपने अहले ख़ानदान यानी अकरबा को डरा। आपने फरमाया, ए अली, हमारे लिए एक साग खाने के साथ बकरी की रान तैयार करो। और एक रवायत में साग के बजाय मुद का लफ्ज़ मिलता है। एक सा चार मुद का था, यानी कुछ कम 2.5 सेर वज़न में, या 2.5 किलो कह सकते हैं।
और अहले यहाँ यह भी लिखा है कि अहले कूफा और इराक के साथ आठ मुद का होता था, यानी चार शेर का या साढ़े चार शेर का, लेकिन बहरहाल बहुत थोड़ी मकदार है, जितना भी हो ढाई शेर हो या चार शेर हो। ख़ानदान के अफराद को बुलाना था, दावत करनी थी, उसके लिए खाना तैयार करना था, और हमारे लिए एक बड़ा प्याला दूध का तैयार करो, फिर बनू अब्दुल मुत्तलिब को जमा करो। हज़रत अली कहते हैं मैंने ऐसे ही किया, वो सब जमा हुए, वो 40 अफराद थे, एक ज़्यादा या एक कम था, उनमें आपके चचा अबू तालिब और हमज़ा और अब्बास और अबू लहब भी थे। मैंने उनके साथ सामने खाना का वो बड़ा बर्तन पेश किया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें से गोश्त का एक टुकड़ा लिया, अपने दांतों से उसे काटा, फिर इस प्याले की अतराफ़ में उसे बखेर दिया बरकत देने की खातिर, और फरमाया अल्लाह के नाम के साथ खाओ। लोगों ने खाया यहाँ तक कि वो सैर हो गए। अल्लाह की कसम मैंने इस उन सब के लिए जो पेश किया था वो सिर्फ़ एक आदमी खा सकता था, फिर आपने फरमाया लोगों को पिलाओ, चुनाचे मैंने दूध का वो प्याला लाया, उन्होंने पिया यहाँ तक कि सब के सब सैर हो गए। अल्लाह की कसम उनमें से सिर्फ़ एक शख्स ही सारा पी सकता था। फिर जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि हाज़रीन से बात करें, तो अबू लहब ने जल्दी से बोलना शुरू कर दिया और कहा देखो तुम्हारे साथी ने तुम पर कैसा जादू किया है। फिर वो लोग मुंतशिर हो गए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बात न कर सके। अगले रोज़ आपने फरमाया ऐ अली जो खाना और मशरूब तुमने कल तैयार किया था वैसे ही तैयार करो। मैंने ऐसे ही किया, फिर मैंने उन लोगों को जमा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे ही किया जैसा कि कल किया था, यानी खाने को बरकत बख्शी थी। फिर उन लोगों ने खाया और पिया यहाँ तक कि खूब सैर हो गए। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए बनू अब्दुल मुत्तलिब, मैं अरब के किसी नौजवान को नहीं जानता जो अपनी कौम के लिए इससे बेहतर बात लेकर आया हो जो मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। मैं तुम्हारे लिए दुनिया और आखरत का मामला लेकर आया हूँ। फिर फरमाया इस पर कौन मेरी मदद करेगा। हज़रत अली कहते हैं उन पर सब लोग खामोश रहे, और मैंने अर्ज़ किया या रसूलुल्लाह, बावजूद इसके कि मैं इन सब में कम उम्र हूँ, मैं आपका मददगार होऊंगा। सैयद खातमुन्नबीयीन में इस बात का तज़किरा करते हुए मिर्ज़ा बशीर अहमद साहब ने इस तरह लिखा है कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से इरशाद फरमाया कि एक दावत का इंतज़ाम करो और उसमें बनू अब्दुल मुत्तलिब को बुलाओ ताकि इस ज़रिए से उन तक पैगाम हक पहुँचाया जावे। चुनाचे हज़रत अली ने दावत का इंतज़ाम किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सब करीबी रिश्तेदारों को जो उस वक्त कमोबेश 40 नफूस थे उस दावत में बुलाया। जब वो खाना खा चुके तो आपने कुछ तकरीर शुरू करनी चाहिए, मगर बदबख्त अबू लहब ने कुछ ऐसी बात कह दी जिससे सब लोग मुंतशिर हो गए। इस पर आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि ये मौका तो जाता रहा, अब फिर दावत का इंतज़ाम करो। चुनाचे आपके रिश्तेदार फिर जमा हुए और आपने उन्हें यूं मुखातब किया कि ए अब्दुल बनू अब्दुल मुत्तलिब, देखो मैं तुम्हारी तरफ वो बात लेकर आया हूँ कि इससे बढ़कर अच्छी बात कोई शख्स अपने कबीले की तरफ नहीं लाया। मैं तुम्हें खुदा की तरफ बुलाता हूँ, अगर तुम मेरी बात मानो तो तुम दीनों दुनिया की बेहतरीन नेमतों के वारिस बनोगे। अब बताओ इस काम में मेरा कौन मददगार होगा। सब खामोश थे, हर तरफ मजलिस में एक सन्नाटा था कि यकलख्त एक तरफ से एक 13 साल का दुबला पतला बच्चा जिसकी आँखों से पानी बह रहा था उठा और यूँ गोया हुआ, गो मैं सब में कमज़ोर हूँ और सब में छोटा हूँ, मगर मैं आपका साथ दूँगा। ये हज़रत अली की आवाज़ थी। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली के ये अल्फाज सुने तो आपने रिश्तेदारों की तरफ देखकर फरमाया अगर तुम जानो तो इस बच्चे की बात सुनो और उसे मानो। हाज़रीन ने नज़ारा देखा तो बजाय इबरत हासिल करने के सब खिलखिलाकर हंस पड़े, और अबू लहब अपने बड़े भाई अबू तालिब से कहने लगा लो अब मोहम्मद तुम्हें ये हुक्म देता है कि तुम अपने बेटे की पैरवी इख्तियार करो। और फिर ये लोग इस्लाम और आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमज़ोरी पर हंसी उड़ाते हुए रुख्सत हो गए।
हज़रत मुस्लिम माऊद इस वाक़े का तस्करा यूँ फरमाते हैं कि हज़रत अली का वाक़या है, वो भी 11 साल के थे। बच्चों को भी इसको गौर से सुनना चाहिए। जब वो दीन की तायद के लिए खड़े हुए, जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही हुई तो आपने दावत की जिसमें मक्के के तमाम बड़े बड़े उमरा को बुलाया और उन्हें खाना खिलाया। फिर आप खड़े हुए और फरमाया कि मैं कुछ अपने दावा की बात करना चाहता हूँ। इस पर सारे उठकर भाग गए। ये देखकर हज़रत अली रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, ए भाई, आपने ये क्या किया? आप जानते हैं कि ये बड़े दुनियादार लोग हैं, इनको पहले सुनाना था और फिर खाना खिलाना था। ये बेईमान तो खाना खाकर भाग गए, क्यों? ये खाने के भूखे हैं। अगर आप पहले बातें सुनाते तो चाहे 2 घंटे सुनाते वो ज़रूर बैठे रहते, फिर उनको खाना खिलाते। चुनांचे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इस तरह किया, फिर दोबारा उनको बुलाया और उनकी दावत की, लेकिन पहले कुछ बातें सुना लीं और फिर खाना खिलाया। इसके बाद आप खड़े हुए और आपने फरमाया, ए लोगो, मैंने तुम्हें खुदा की बातें सुनाई हैं, क्या कोई तुम में से है जो मेरी मदद करे और इस काम में मेरा हाथ बटाए? मक्के के सारे बड़े बड़े आदमी बैठे रहे, सिर्फ हज़रत अली रज़ी अल्लाह खड़े हुए और कहने लगे, ए मेरे चचा के बेटे, मैं हूँ, आपकी मदद करूँगा। आपने समझा कि ये तो बच्चा है। शाहजह फिर आप खड़े हुए और फरमाया, ए लोगों, क्या तुम में से कोई है जो मेरी मदद करे? फिर सारे बूढ़े बूढ़े बैठे रहे और वो 11 साल का बच्चा खड़ा हो गया और उसने कहा कि मेरे चचा के बेटे, मैं जो हूँ, मैं तेरी मदद करूँगा। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि खुदा के नज़दीक जवान यही 11 साल का बच्चा है, बाकी बूढ़े सब बच्चे हैं, उनमें कोई ताकत नहीं है, यही बच्चा है जो अक्लमंद है। चुनांचे आपने उनको अपने साथ मिला लिया और फिर वही अली आखिर तक आपके साथ रहे और फिर आपके बाद खलीफा भी हुए और उन्होंने दीन की बुनियाद डाली। इसी तरह आपकी नस्ल को भी अल्लाह ताला ने नेक बनाया और 12 नस्लों तक बराबर उनमें 12 इमाम पैदा हुए। हज़रत मुस्लिम माऊद रज़ियल्लाहु अन्हु एक जगह हज़रत अली का जिक्र करते हुए फरमाते हैं कि हज़रत अली जब ईमान लाए तो वो भी बच्चे ही थे और वो भी ये समझकर ईमान लाए थे कि मुझे इस्लाम के लिए हर किस्म के मसाइब बर्दाश्त करने पड़ेंगे। बच्चे थे लेकिन ये समझ के ईमान लाए थे कि कुर्बानी मुझे देनी पड़ेगी, यहाँ तक कि अगर जान कुर्बान करने का वक्त आया तो मुझे अपनी जान भी खुदा ताला की राह में पेश करनी पड़ेगी। हदीसों में आता है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी रसालत के इब्तदाई अय्याम में एक दावत की जिसमें बनू अब्दुल मुत्तलिब को बुलाया ताकि उन तक पैगाम हक पहुँचाया जाए। चुनाचे आपके बहुत से रिश्तेदार इस दावत में शरीक हुए। जब सब लोग खाना खा चुके तो आपने खड़े होकर तकरीर करना चाहिए, मगर अबू लहाब ने इन सब लोगों को मुंतशिर कर दिया और वो आपकी बात सुने बगैर अपने अपने घरों को चले गए। आप बहुत हैरान हुए कि अच्छे लोग हैं जो दावत खाकर भी बात नहीं सुनते, मगर आप मायूस नहीं हुए बल्कि आपने हज़रत अली से फरमाया कि दोबारा इनकी दावत की जाए। चुनांचे दोबारा उन सबको खाने पर मदऊ किया गया। जब वो सैर होकर खा चुके तो आप खड़े हुए और फरमाया कि देखो, अल्लाह ताला का ये तुम पर कितना बड़ा एहसान है कि उसने अपना नबी तुम्हारे अंदर भेजा है। मैं तुम्हें खुदा की तरफ बुलाता हूँ, अगर तुम मेरी बात मानोगे तो तुम दीनी और दुनियावी नौमा के वारिस करार पाओगे। क्या तुम में से कोई है तो इस काम में मेरा मददगार बने? ये सुनकर सारी मजलिस पर सन्नाटे की सी हालत तारी हो गई, मगर यकलख्त एक कोने से एक नौमर बच्चा उठा और उसने कहा कि गो मैं कमज़ोर तरीन फ़र्द हूँ और उम्र में सबसे छोटा हूँ, मगर मैं आपका साथ दूँगा। ये बच्चे हज़रत अली थे जिन्होंने उस वक्त इस्लाम की तायद का ऐलान किया। हज़रत अली की कुर्बानी का वाक़या जो आमद रसूल सल्लम की हिजरत के वक्त हज़रत अली ने दी, उसका भी जिक्र इस तरह मिलता है कि अहले मक्का ने वहाँ मशवरा करके जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर पर हमला आवर होकर आपको कैद करने या कत्ल करने का मंसूबा बनाया तो वही इलाही से आपको दुश्मनों के इस इरादे की इत्तला हो गई।
अल्लाह ताला ने आपको हिजरत मदीना की इजाज़त मरहमत फरमाई तो आपने हिजरत की तैयारी की और हज़रत अली को इरशाद फरमाया कि वो आज की रात आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर लेटें। हज़रत अली ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वही सुरख हदर में चादर ओढ़ कर रात गुजारी जिसमें आप सोया करते थे। मुशरिकीन का वो ग्रोह जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घात लगाए हुए बैठा था, वो सुबह के वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दाखिल हुआ और हज़रत अली बिस्तर से उठे। जब वो हज़रत अली के करीब हुए तो उन्होंने उन लोगों ने आपको पहचान लिया और पूछा तुम्हारा साथी कहाँ है। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछा। हज़रत अली ने कहा कि मैं नहीं जानता, क्या मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर निगरान था? तुमने उन्हें मक्के से निकल जाने का कहा और वो चले गए। मुशरिकों ने आपको डांट डपट की और ज़दोकूब किया, पकड़ कर खाना काबा में ले गए और कुछ देर महबूस रखा, फिर आपको छोड़ दिया। रिकॉर्ड सीरत में किताब में लिखा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद के मुताबिक हज़रत अली 3 दिन के बाद अहले मक्का की इमानतें लौटा कर हिजरत करके नबी करीम के पास पहुँचे और आपके साथ कबा में कुलसूम बिन खिदम के यहाँ क़याम पज़ीर थे। सीरत ख़त्मुन नबीन में इस वाक़िया के हिजरत के दौरान का जो वाक़िया हुआ इसको यूँ ज़िक्र आया है कि रात का तारीख वक्त था और वो ज़ालिम कुरैश जो मुख्तलिफ़ कबाइल से ताल्लुक़ रखते थे अपने खूनी इरादे के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान के गिर्द जमा होकर आपके मकान का मुहासरा कर चुके थे और इंतज़ार था कि सुबह हो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकलें तो आप पर एकदम हमला करके कत्ल कर दिया जाए। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बास कुफार की इमानतें पड़ी थीं, क्योंकि बावजूद शदीद मुखालफत के अक्सर लोग अपनी इमानतें आपके सिद्क व इमानत की वजह से आपके पास रखवाया करते थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को इन अमानतों का हिसाब किताब समझा दिया और तकीद की कि बगैर अमानतें वापस किए मक्के से ना निकलना। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि तुम मेरे बिस्तर पर लेट जाओ और तसल्ली दी कि उन्हें खुदा के फजल से कोई गुज़ार नहीं पहुँचेगा। वो लेट गए और आपने अपनी चादर जो सुर्ख रंग की थी उनके ऊपर उड़ा दी। इसके बाद आप अल्लाह का नाम लेकर अपने घर से निकले। उस वक्त मुहासरीन आपके दरवाज़े के सामने थे, मौजूद थे, मगर चूंकि उन्हें यह ख्याल नहीं था कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कदर अव्वल शब में ही घर से निकल आएंगे, वो उस वक्त इस कदर गफलत में थे कि आप उनके सरों पर खाक डालते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुखालफीन के सरों पर खाक डालते हुए उनके दरमियान से निकल गए और उनको ख़बर तक न हुई। अब आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोशी के साथ मगर जल्द जल्द मक्के की गलियों में से गुजर रहे थे और थोड़ी ही देर में आबादी से बाहर निकल गए और गारे सौर की राह ली। हज़रत अबू बकर के साथ पहले ही तमाम बात तय हो चुकी थी, वो भी रास्ते में मिल गए। गारे सौर जो उसी वक्त वाक़े की वजह से इस्लाम में एक मुक़दस यादगार समझी जाती है, मक्के से जानब जनूब यानी मदीने से मुख्तलिफ जानब 3 मील के फासले पर एक बंजर और वीरान पहाड़ी के ऊपर खासी बुलंदी पर वाक़िया है और इसका रास्ता भी बहुत दुश्वार गुजार है, मदीने की तरफ नहीं है बल्कि मुखालिफ सिमत में है। वहाँ पहुँच कर पहले हज़रत अबू बकर ने अंदर से घुस कर जगह साफ़ की और फिर आप भी अंदर तशरीफ़ ले गए। दूसरी तरफ वो कुरैश जो आपके घर का मुहासरा किए हुए थे वो थोड़ी थोड़ी देर के बाद आपके घर के अंदर झांक कर देखते थे तो हज़रत अली को आपकी जगह पर लेटा देखकर मुतमईन हो जाते थे। लेकिन सुबह हुई, उन्हें इलम हुआ कि उनका शिकार उनके हाथ से निकल गया है, इस पर वो इधर उधर भागे, मक्के की गलियों में सहाबा के मकानात पर तलाश किया और कुछ पता ना चला। इस गुस्से में उन्होंने हज़रत अली को पकड़ा और कुछ मारा पीटा। इस कुर्बानी का ज़िक्र हज़रत मुस्लिम आउद ने यूँ फरमाया है, फरमाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने घर से निकलते वक्त हज़रत अली को अपने बिस्तर पर लिटा दिया। चरपाई का रिवाज उन दिनों नहीं था बल्कि अब तक भी मक्के में चरपाई का रिवाज नहीं है।
बाद रवायात में गलती से यूँ बयान हुआ है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपनी चारपाई पर लिटा दिया। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त उन लोगों के पास से गुजरे तो उनमें से बाज़ ने बिस्तर बना दिया, बनाया जाता था, चारपाई नहीं होती थी बकायदा। उनमें से बाज़ ने आपको देखा भी, अगर उन्होंने ख्याल कर लिया कि ये कोई और शख्स है जो शायद आपसे मिलने के लिए आया होगा और अब वापस जा रहा है। इसकी वजह यही थी कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहायत दुलेरी के साथ बाहर निकले थे और आपकी तबीयत पर ज़रा भी खौफ नहीं था। उन्होंने समझा कि इतनी दुलेरी से आप उस वक्त बाहर निकलने की जरूरत नहीं, कहाँ कर सकते हैं, ये ज़रूर कोई और आदमी है जो आपसे मिलने के लिए आया होगा। इसके बाद उन्होंने दरवाज़ा की तरफ दरवाज़े की दराड़ में से अंदर झाँका, ये इत्मीनान करने के लिए कि कहीं आप बाहर तो नहीं निकल गए। तो उन्होंने एक आदमी को सोया हुआ देखा और ख्याल किया कि यही रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। गरज सारी रात वो आपके मकान का पहरे देते रहे, फिर जब मुनासिब वक्त समझा तो अंदर दाखिल हुए और शायद उन्हें जिस्म से शक पड़ गया कि जिस्म आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं। उन्होंने मुंह पर से कपड़ा उठाकर देखा या शायद मुंह नंगा था। बहरहाल उन्हें मालूम हुआ कि सोने वाले शख्स हज़रत अली हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं। तब उन्होंने मालूम हुआ कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामती के साथ जा चुके हैं और उनके लिए अब सवाए नाकामी के कुछ बाकी नहीं रहा। एक और जगह अज़ मुस्लिम और बयान फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत अली को यह अज़ीम शान कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाई कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के लिए रात के वक्त अपने घर से निकलना चाहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि तुम मेरे बिस्तर पर लेट जाओ ताकि कुफार अगर झांक कर देखें तो उन्हें यह दिखाई देता रहे कि कोई शख्स बिस्तर पर सो रहा है और वो ताकुब के लिए इधर उधर ना निकलें। उस वक्त हज़रत अली ने यह नहीं कहा कि या रसूलुल्लाह, मकान के इर्द गिर्द तो कुरैश के चुनिंदा नौजवान हाथ में तलवार लिए खड़े हैं, अगर सुबह को उन्हें मालूम हुआ कि आप कहीं बाहर तशरीफ़ ले जा चुके हैं तो मुझ पर हमला करके मुझे कत्ल कर देंगे, बल्कि वो बड़े इत्मीनान के साथ, यानी हज़रत अली बड़े इत्मीनान के साथ रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर लेट गए और आपने अपनी चादर उन पर डाल दी। जब सुबह हुई और कुरैश ने देखा कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बजाय हज़रत अली आपके बिस्तर से उठे हैं तो अपनी नाकामी पर दांत पीस कर रह गए और उन्होंने हज़रत अली को पकड़ कर मारा पीटा, मगर इससे क्या हो बन सकता था। खुदाई नविश्ते पूरे हो चुके थे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलामती के साथ मक्के से बाहर जा चुके थे। उस वक्त हज़रत अली को क्या मालूम था कि मुझे इस ईमान के बदले में क्या मिलने वाला है। हाँ, अल्लाह ताला जानता था कि इस कुर्बानी के बदले में सिर्फ हज़रत अली ही इज़्ज़त नहीं पाएंगे बल्कि हज़रत अली की औलाद भी इज़्ज़त पाएगी। चुनांचे अल्लाह ताला ने हज़रत अली पर पहला फ़ज़ल तो ये किया कि उनको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दामादी का शर्फ बख्शा। दूसरा फ़ज़ल अल्लाह ताला ने उन पर यह किया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में उनके लिए इतनी मोहब्बत पैदा की कि आपने बारहा उनकी तारीफ़ फरमाई। बहरहाल ये एक ही वाक़िया के मुख्तलिफ़ दरियों से जो हवाले मैंने पेश किए हैं, असल वाक़िया के लिहाज से तो एक ही चीज़ होती है लेकिन मुख्तलिफ़ रंगों में जो मैं बयान करता हूँ, इसलिए इसकी तफसील और तशरीह जो है इसमें बाज़ नई बातें पता लग जाती हैं या नए अंदाज़ में पेश की जाती हैं जिससे कई पहलू सामने आ जाते हैं या उस शख्स की, सहाबी की, और यहाँ हज़रत अली के मामले में हज़रत अली की भी शख्सियत का जो मुख्तलिफ़ पहलू भी सामने आ गए। यहाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ताल्लुक़ था हर सहाबी से उसका भी पता लग जाता है। तो इस तरह बात लगता यही है कि एक ही हवाला मुख्तलिफ जगह पेश किया जा रहा है लेकिन उसका अंदाज़ मुख्तलिफ होता है हर हवाले का, इसलिए पेश करता हूँ। और यहाँ हज़रत अली के हवाले से भी यही बातें हमें पता चली हैं। बहरहाल हज़रत अली का जिक्र चल रहा है, बाकी इंशाल्लाह ताला आइंदा पेश करूँगा। इस वक्त मैं चंद मरहूमीन का जिक्र करूँगा जिनका जनाजा पढ़ाऊँगा, जिनमें से सबसे पहले डॉक्टर ताहिर महमूद साहब शहीद हैं, इबन तारिक महमूद साहब मढ़ बलोचा ज़िला ननकाना के। इनको मुखालफीन अहमदियत ने 20 नवंबर 2020 को नमाज जुमा की अदाई की बात गुज़श्ता जुमा फायरिंग करके शहीद किया था।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तफसीलात के मुताबिक शहीद मरहूम अपने वालिद तारिक महमूद साहेब और दीगर फैमिली मेम्बरान के हमरा 20 नवंबर को नमाज जुमा की अदायगी के लिए अपने ताया मुकर्रम मोहम्मद रफीक साहब के घर जमा हुए। नमाज जुमा की अदायगी के बाद तकरीबन 2:30 बजे अपने घर जाने के लिए बाहर निकले तो गली में मौजूद महद नामी एक 16 साल नौजवान जो पिस्टल से मुसल्ला था उसने फायरिंग की और फायरिंग के नतीजे में डॉक्टर ताहिर महमूद साहब मौके पर शहीद हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शहीद मरहूम की उम्र 31 साल थी। इस हमला में शहीद मरहूम के वालिद तारिक महमूद साहब उम्र 55 साल जो सेक्रेटरी माल और साबिक सदर हैं उन सर में गोली लगने से शदीद ज़ख्मी हुए और अब भी अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं, जबकि शहीद मरहूम के ताया मुकर्रम सईद अहमद मकसूद साहब उम्र 60 साल सदर जमात जो हैं और मुकर्रम तैयब महमूद साहब ज़ईम खुदा अहमदिया उम्र 26 साल फायरिंग के नतीजे में ज़ख्मी हुए और कुछ देर अस्पताल में ज़ेर इलाज रहे। वो तो खैर हो गए लेकिन वालिद साहब जो हैं शहीद के वो ज़्यादा ज़ख्मी हैं। हमला आवर 2 मैगज़ीन फायर करके 3रे मैगज़ीन को लोड कर रहा था कि पकड़ा गया, लेकिन बहरहाल दुश्मनी का एक नया रंग अब वहाँ इस लिहाज से शुरू किया इन लोगों ने कि छोटी उम्र के लड़कों को अंगेख करते हैं और उनसे हमले करवाते हैं ताकि बाद में अदालतों में कह सकें कि ये तो बालिग नहीं है और इसको सजा में कमी हो जाए और या वैसे सजा माफ़ हो जाए। तो मुख्तलिफ तरीके अब इन्होंने आजमाए हैं। ऊपर से ये कहते हैं कि हमें कोई शिकवा नहीं और को हम बिल्कुल कोई सख्ती नहीं कर रहे, कोई नाजायज़ जुल्म नहीं कर रहे अहमदियों पर, और दूसरी तरफ शहादतें भी हो रही हैं और मुकदमात भी हुकूमत के अफसरान ज़बरदस्ती मुकदमात कायम भी कर रहे हैं बाद अफसरान। बार अल्लाह ताला करे कि इन लोगों को अकल आए और अगर नहीं है तो अल्लाह ताला खुद ही इनकी पकड़ करे। मरहूम के ख़ानदान में अहमदियत का नफूज उनके दादा मुकर्रम हकीम मोहम्मद इब्राहिम साहब के ज़रिए हुआ था, जिन्होंने अपने दीगर ख़ानदान के अफराद के हमरा 13 साल की उम्र में खिलाफत सानिया के दौर में बैत की थी। मरहूम शहीद जो थे इस्लामिया कॉलेज लाहौर से उन्होंने एफएससी किया, जिसके बाद 2013 में मॉस्को रूस से एमबीबीएस की डिग्री हासिल की और आजकल पीएमसी के इम्तहान की तैयारी कर रहे थे। फजल उमर अस्पताल में भी काम करते रहे हैं। शहीद मरहूम बेशुमार खसूसियात के हामिल थे। खिलाफत से बेइंतहा मोहब्बत थी, जमाती अहदेदारान और मरकज़ी मेहमानान का बेहद एहतराम करते थे। जब भी इनको कोई काम के लिए कहा जाता जमात की तरफ से फौरी तौर पर हाज़िर हो जाते। बेहसीत कायद खुदा अहमदिया खिदमत की तौफीक पाई। मुतअद्दिद मरीजों मरतबा मरीजों को खुद अपनी गाड़ी में हस्पतालों में पहुँचाया, हमेशा खिदमत में पेश रहते थे और गैरज जमात के साथ भी यही ताल्लुक़ था इनका। कई शरीफ नफ़्स गैरज नमाज अहबाब तशरीफ़ लाकर इस सानिया पर अफसोस का इजहार करते रहे। इस ख़ानदान को अरसा दराज से शदीद मुखालफाना हालात का सामना था। 1974 में भी मुखालफिन ने शहीद मरहूम के दादा जान की दुकान को जला दिया था। इनके वालिद तारिक महमूद साहब को 2006 में मुखालफिन ने जालमाना तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाया था। चंद दिन पहले एक मुआनद अहमदियत ने शहीद मरहूम के वालिद साहब पर बाजार से गुजरते हुए थूक फेंक दिया था। थूका इस किस्म की हरकतें तो ये मुस्तकिल कर रहे थे लोग इनके साथ, लेकिन बहरहाल ये वहाँ डटे हुए थे। सदाकत अहमद साहब वल्लग सेंट पीटर्सबर्ग रशिया लिखते हैं कि तालीमी ज़िंदगी का एक बड़ा हिस्सा कादान ताजिकिस्तान में रशिया में गुजारा इन्होंने और कामयाब डॉक्टर बनकर पाकिस्तान गए। कहते हैं कि डॉक्टर ताहिर महमूद साहब ने दौरान तालीम जमात के साथ नहायत इखलास का ताल्लुक कायम रखा, नमाज जुमा और चंदों की अदायगी में भी हमेशा बाकायदा रहे और दीगर जमाती प्रोग्राम में बावजूद इसके कि इनका हॉस्टल मिशन हाउस से काफ़ी फासले पर था बाकायदा शामिल होते और शौक़ से हिस्सा लेते। और कहते हैं इनका शुमार अपने ग्रुप के मेडिकल के ग्रुप तलबा में ज़हीन तरीन तलबा में होता था। तदरीसी ज़बान अगरचे अंग्रेज़ी थी लेकिन ज़ाती मेहनत और शौक़ से रशियन ज़बान में भी काफ़ी रवां हो गए थे। काजान में जिस हॉस्टल में रहते थे
वहाँ सबको बताया हुआ था कि वह एमटी हैं और इस वजह से उनकी मुखालफत का भी सामना करना पड़ता था क्योंकि वहाँ पाकिस्तानी तालिबे इल्म भी थे, तलबा भी थे जो जमात की शदीद मुखालफत करते थे, लेकिन उनको भी जब मौका मिलता तबलीग करते थे। अब ये कहते हैं मैं पाकिस्तान भी आया होता, यहाँ मुझे मिले और उन्होंने बताया कि मर्ड बलोचा में इनकी मुखालफत बहुत ज़्यादा है, इसलिए रबा मुंतकिल होना चाहते थे, यहाँ रबा में घर भी बनाया इन्होंने। फरीद अब्रागिमोफ कादान ताजिस्तान की रशियन अहमदी हैं, कहते हैं कि आपने रशियन ज़ुबान बहुत जल्द सीख ली, बहुत खुश मिजाज और नेक तबीयत के मालिक थे, इनकी मुस्कुराहट से नूर छलकता था। उस मरहूम के पसमानगान में वालिद मुकर्रम तारिक महमूद साहब के अलावा वालदा मोहतरमा शमीम अख्तर साहिबा और भाई कासिम महमूद साहब जर्मनी में हैं और हमशीरा फायदा महमूद साहिबा एलिया नसीर अहमद साहब जर्मनी में हैं, ये लोग हैं इनके पसमानगान में। अल्लाह ताला शहीद मरहूम को जात बुलंद फरमाए, जन्नत उल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, ज़ख्मियों सेहत और अता फरमाए, शिफाए कामला अजला अता फरमाए और सब किस हर किस्म की पेचीदगियों से बचाए इन ज़ख्मियों को, अपने फजल और रहम पर नवाजता रहे बाकी इनके सब अजीज़ों और रिश्तेदारों को। अगला जनाजा है मुकर्रम जमालुद्दीन महमूद साहिब का, जो सेरा लियोन में नेशनल जनरल सेक्रेटरी के सेक्रेटरी थे, 3 नवंबर को अचानक दिल का दौरा पड़ने की वजह से वफात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मरहूम गुज़श्ता 16 साल से बतौर जनरल सेक्रेटरी खिदमत जा ला रहे थे, अल्लाह ताला के फजल से मूसी थे। सईदुर्रहमान साहब मिशनरी इंचार्ज लिखते हैं कि इनकी बाकी कई खूबियों के अलावा एक बड़ी खूबी ये भी थी कि सारी दुनिया के अहमदियों को कौम परस्ती से बचा कर एक ख़ानदान बनाने के अमली मिसदाक थे, बहुत हिकमत और इखलास से काम करते थे। करीबन 2000 अफराद ने आपकी नमाज जनाजा और तजीज़ो तकफीन में शिरकत की। इस मौके पर 2 वज़राए हुकूमत, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सेरा लियोन, मुतअद्दिद मेंबरान पार्लियामेंट, पैरामाउंट चीफ्स समेत 20 आला अफसरान हुकूमत मौजूद थे। मुबारक ताहिर साहब सेक्रेटरी नसर जहाँ लिखते हैं कि मरहूम बहुत मुखलिस फिदाई और दिलो जान से जमात की खिदमत करने वाले थे, एक अरसे से बतौर जनरल सेक्रेटरी खिदमत की तौफीक पा रहे थे। नीज़ अहमदिया प्रिंटिंग प्रेस सेरा लियोन के नायब मैनेजर भी थे। मरहूम का ताल्लुक घाना से था। इनके वालिद मुकर्रम इब्राहिम कोजो महमूद साहेब को हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद मुबशर साहेब ने तालीम के मैदान में खिदमत के लिए सेरा लियोन भिजवाया था। ये लिखते हैं मुबारक ताहिर साहब के 13 साल तक जमाल साहब मेरे पास रुकूपुर में रहे, उनके वालिद ने इनको तालीम के लिए इनके भाई छोड़ा हुआ था। मौसूफ आगाज से ही दीनदार थे, नमाज बाजमात और दीगर जमाती खिदमात में पेश रहते थे, रुकूपुर के खुदाम के साथ मिलकर तबलीग और इशात दीन का काम करते रहे। उस्मान ताले साहब जार्ज यकीन प्रेस सेरा लियोन कहते हैं कि जमालुद्दीन महमूद साहब खाकसार से पहले वहाँ लंबे अरसे से खिदमत कर रहे थे, इंचार्ज थे। खाकसार ने उनके साथ 12 साल का वक्त गुजारा है। इस दौरान कभी भी उन्होंने ये इजहार नहीं किया कि खाकसार उनसे छोटा है और ना तजर्बाकार है, बल्कि हमेशा एहतराम से पेश आते और कहते कि आप मुबल्लिग हैं और आपका तकरर खलीफतुल मसीह ने किया है, और कभी भी किसी मामले में ऐसा नहीं हुआ कि उन्होंने खाकसार की इताअत न की हो। इताअत और आजिज़ी इतनी कूट कूट कर भरी हुई थी कि इनको कोई काम कह दिया जाता तो फौरन उसको शुरू कर देते और हर मुमकिन तरीक़ पर कोशिश करके उसे मुकम्मल करते। कहते हैं कि अरसा खाकसार ने इस अरसा में उनसे बहुत कुछ सीखा है। रोज़ाना बिला नागा नमाज तहज्जुद अदा करते थे, नमाज बाजमात की बहुत पाबंदी करते थे। नमाज भी ऐसी होती कि उनकी खूबसूरती इसकी खूबसूरती काबिल रश्क थी। हमेशा नहायत खुशू व खुजू और तसली से नमाज अदा करते थे। खिलाफत से बहुत इश्क था और हर खुतबा जुमा नहायत अदब के साथ बैठ कर सुनते थे। फिर ये लिखते हैं कि सेरा लियोन के कल्चर के मुताबिक जमाल साहब ने कई बच्चों को अपने घर में रखा, अपने खर्च पर तालीम दिलवाई और उनमें से कई इस वक्त अच्छी मुलाजमत कर रहे हैं और नहायत अदब और प्यार से इनको याद करते हैं।
नवीद कमर साहब मुरबी लिखते हैं कि जमाती तहरीकात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते अपने वालदैन और ख़ानदान के दीगर बुज़ुर्गों के नाम से तहरीक जदीद और अखीद के मदात में इजाफी कुर्बानी करते। जब कभी अपने आबाई गाँव रुक ऊपर आते तो बावजूद मसरूफियत के बर वक्त मस्जिद पहुँचते। अमूमन मगरिब और इशा की दरमियानी वक्त में लोगों को जमाती तालीमात का बताते और खुसूसन खिलाफत अहमदियत की अहमियत और बरकात और इससे वाबस्तगी का मज़मून बड़े आसान अंदाज में समझाते थे। फिर लिखते हैं कि तमाम लोगों से उनकी प्यारे मोहब्बत का ताल्लुक़ था, उनका प्यारे मोहब्बत का ताल्लुक़ था। उनकी वफात की खबर पर क्या अहमदी और क्या गैर अहमदी, हर आँख अश्कबार थी। यही वजह थी कि इंतजार में लोगों की एक बड़ी तादाद शामिल हुई और गिरदो नवा के अलावा तवील सफ़र करके भी लोग शामिल हुए। रूम की दो बीवियाँ थीं, पहली बीवी से रहती होगी लेकिन औलाद उन्हीं से थी जिससे दो बेटियाँ और दो बेटे थे और एक बेटे की तो शादी हो गई है, बेटी की ऑस्ट्रेलिया में है, बाकी घाना में पढ़ रही है, दो घाना में बच्चे पढ़ रहे हैं एक साइड में, दूसरी बीवी से उनके औलाद कोई नहीं है। बहर अल्लाह ताला मरहूम के मगफरत रहम को सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद करे और उनके बच्चों को भी इनकी नेकियों को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। अगला जनाजा है अम्तुस्सलाम साहिबा अहलिया मुकर्रम चौधरी सलाहुद्दीन साहब मरहूम साबिक नाज़िम जदाद और मशीर कानूनी रबा का, जो 19 अक्टूबर को वफात पा गई थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इनके चौधरी मियाँ जो थे चौधरी सलाहुद्दीन साहब हज़रत मसीह अलैहि सलाम के साहबी, हज़रत चौधरी अब्दुल्ला ख़ान साहब और अमना बीबी साहिबा के पुत्र दोनों जो थे इनके दादा और दादी, वो साहबी थे, साहबा में से थे। इनके बेटे नईमुद्दीन साहब लिखते हैं कि जिन बातों ने मेरी ज़िंदगी पर अनमिट नक्कूश छोड़े अपनी वालदा के बारे में, उनमें से एक वालदा साहिबा का हमारी नमाज़ों का ध्यान रखना था। ये उनका सबसे कवि तर्ज अमल था। हमारा और बड़ी सख्ती से पाबंदी करवाती थी, बड़ा मजबूत था ये तर्ज अमल। हमारा घर अमलन हॉस्टल का रंग रखता था। कसरत से हमारे अजीज़ तालीम की गरज से हमारे घर मुकीम हुआ करते थे और उनका क़याम कई कई साल तक मुहित रहा। वालदा मरहूमा इस अमर की हर फर्ज से मुतल्लिक ख़ास तवज्जो रखती कि तमाम अजीज़ान नमाज की हर सूरत में पाबंदी करें। तमाम बच्चों को ख़ुद कुरान पढ़ा, बड़े बच्चों के लिए उस्ताद का तकर्रुर भी कई करती रहीं। दूसरा वसफ जिसने मेरी ज़ात पर गहरा नक्श छोड़ा, वो आपका घर में मुकीम अफराद के लिए हर मुमकिन आराम और सुख का सामान बहम पहुँचाने के लिए कोशां रहना था। अगर किसी रोज़ मुलाजमा छुट्टी कर लेती तो आप सब बच्चों के कपड़े धोने में कभी कोई आर महसूस न करती, अपने बच्चों का भी दूसरों का भी। हमारे ननियाल और ददियाल के अफराद को अक्सर कसरत से रवा आना जाना लगा रहता। वालद साहब मरहूम अक्सर जमाती ज़िम्मेदारियों के सब रवा में मौजूद ना होते। वालदा साहिबा सब मेहमानों की खातर तवाज़ो करती, कोई दकीका ना छोड़ती और मैं बड़ा बेटा था इसलिए मेरी निगरानी करती कि मेहमानों की सही तरह मेहमानदारी करूँ और कोई कोताही ना हो। फिर कहते हैं कि हमारी परदादी, दादी और नानी अक्सर व बेशतर लंबा अरसा हमारे यहाँ मुकीम हुआ करती थी और हम खुदा के फ़ज़ल से 6 बहन भाई थे और कसीर तादाद में ख़ानदान के बच्चे भी हमारे यहाँ तालीम की गरज से मुकीम हुआ करते थे। मगर इन तमाम हालात के बावजूद आप इन हर सह बुज़ुर्गों की खिदमत साल हर साल तक नहायत आसान रंग में बुझा लाती रहीं। जलसा सलाना के मौके पर बिला मुबालगा 80-90 मेहमान हो जाते थे। इनके क़यामत आम तमाम के लिए घर पर टेंट लगा करते थे, बिस्तरों के लिए गांव से इंतज़ाम हुआ करता था। सब इंसाम वालिद साहब और वालदा साहब दोनों मिलकर नहायत मोहब्बत और खुश दिली से खुले दिल से किया करते थे और हर अज़ीज़ ने बिला इस्तिस्ना आपकी मोहब्बत और मेहमान नवाज़ी का इज़हार किया है। इनके एक भांजा ने लिखा कि मैं इनके घर में तालीम हासिल करता रहा
और ये नहीं हुआ कि सुबह की रोटी कभी शाम को हमें दी हो या शाम की सुबह खिलाई हो, बल्कि नाश्ते वक्त ताज़ा पराठे और ताज़ा दही हमेशा दिया करती थी। इतना ख्याल रखा करती थी दोहरों के बच्चों का भी, मतलब अपने रिश्तेदार बच्चे जो तालीम हासिल कर रहे थे, हालांकि अपनी औलाद भी काफ़ी थी। खुलफाए सिलसिला से मोहब्बत और इताअत का मिसाली ताल्लुक़ था और फिर कहते हैं इन मोहतरम मुअज़्ज़म हस्तियों से हमारे रग रग में भी ऐसी जज्बात एहसास मोहब्बत दाखिल किए। इनकी बहू हैं नबीला नईम साहिबा, कहती हैं मरहूमा बड़ी खूबियों की मालिक थी, नमाज़ों की पाबंद थीं, कुरान करीम की तलावत करने वाली, नमाज तहज्जुद अदा करने वाली, बड़ी साबरा शाकरा वजूद थीं, मुश्किल वक्त में भी कभी कोई शिकवा नहीं करती थीं, खुदा ताला की रज़ा पर हमेशा खुश रहने वाली थीं, गरीब परवर थीं, किसी को दुख तकलीफ़ में ना देख सकती थीं, हमेशा उनकी मदद के लिए तैयार रहती थीं। मरहूमा को खिलाफत की मरहूमा खिलाफत की इताअत में और वफा में पेश पेश रहती थीं। अल्लाह ताला इनकी औलाद को और इनकी नस्ल को भी इन खूबियों का हामिल बनाए, मरहूमा से मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए। अगला जनाजा है मुकर्रमा मंसूर बुशरा साहिबा वालदा डॉक्टर लतीफ़ कुरैशी साहब, जो 6 नवंबर को 97 साल की उम्र में वफात पा गई थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आप हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के सहाबी बल्कि सहाबा की औलाद थीं। हज़रत मुंशी फ़याज़ अली कपूरथलवी साहब की निवासी थी और शेख अब्दुलरशीद साहब की पोती थी, दोनों सहाबी थे। बचपन में हज़रत अम्मा जान रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ करीबी ताल्लुक़ था। मरहूमा याददाश्त की कमी के बावजूद आखिरी वक्त तक नमाज पढ़ना कभी नहीं भूली, खुतबा जुमा भी MT पर बाकायदगी से सुनती थी। एक नेक बावफा बुज़ुर्ग खातून थी। मरहूमा अल्लाह ताला के फ़ज़ल से मौसिया थी। डॉक्टर लतीफ़ कुरैशी साहब को जैसा कि मैंने कहा उनकी वालदा थी, और गुज़श्ता दिनों लतीफ़ कुरैशी साहब का भी और उनकी अहलिया शौकत गौर साहबा का भी इंतकाल हुआ। इन दोनों ने भी जब तक ये ज़िंदा रहे, डॉक्टर साहब भी और उनकी अहलिया भी बड़ी खूब खिदमत की है इनकी। बहरहाल उनकी ज़िंदगी में वो फौत हो गए दोनों। इनकी पोती इस्मत मिर्ज़ा लिखती हैं, मेरी दादी हकीकी मोमना अहमदियत और खिलाफत की शदाई खातून थी। मैंने उनसे ज़्यादा इबादत गुजार और कुरान से अकीदत और मोहब्बत रखने वाला नहीं देखा। खामोश तबा और सादा तबीयत की मालिक थी। अल्लाह ताला मरहूमा के से मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए, दर्जात बुलंद फरमाए। जुमे के बाद इनकी नमाज़ जनाज़ा अदा करूँगा इन सब की इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादुल्लाहि रहमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ